गाइस वेलकम टू द गेमर्स। गेमों का किंग, गेमों का बादशाह आ चुका है फिर से लेकर एक और नई गेम नहीं, पहली रोस्ट वीडियो। आज रोस्ट में ऐसा नमूना ढूंढ के लाया हूँ आप सभी के लिए, जिसको देखने के बाद 21 दिनों तक बाइक और घर से बाहर नहीं जाएंगे। क्यों? मोदी जी ने मना किया है? नहीं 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 नहीं, सोचते रहेंगे कौन से स्कूल से पढ़ के आया भाई साहब ये। मम्मी पापा ने कुछ सिखाया नहीं सिखाया? मम्मी पापा ने गली में तो नहीं छोड़ दिया इसको? तो ये नमूना आपके लिए हाजिर है और ये नमूना अभी थोड़े देर में आप सभी के सामने आने वाला है। और ये नमूना है आप सभी का फेवरेट द जीजीओ शो। इसकी ये वीडियो देख लो। वो विल क्लाइमेट चेंज। इसमें कुछ अजीब लगा? पहले आपको ये खुद ही देखिए, आप ये कुछ अजीब लगा? नहीं लगा तो लीजिए, अब लगेगा। Hello and welcome again to AGI Joe Show. Yo, okay friend. Yo. Topic, the most important topic. अबे इंसान है या क्या है? तेरा शो का नाम जीजीआई जो शो, तेरे वीडियो का नाम वो विल अ क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज कौन है? कौन है? तू ही तो नहीं है ना? तू ही तो नहीं है ना? तू ही है। सच बता, आगे बढ़ते हैं। Everywhere, all body will be discussed and they talk about it. There are many people get many scared and मैनी पीपल अबाउट मैनी स्केर्ड। मम्मी मेरी मैम को फ़ोन करो इंग्लिश वाली, इसकी इंग्लिश सुधरवानी है। हाँ, people are fight. Some people are make a fight between a friend also. I'm heard it so many. So today I'm going to tell what is it. अबे ये तो बोल दे क्लाइमेट चेंज के बारे में बता रहा है, किसके बारे में बता रहा है? मैनी पीपल फाइट। चलो पहले आप लोग इसकी वीडियो आगे देखो, क्योंकि मैं तो ज़्यादा कुछ नहीं बोल सकता इसके बारे में, ऐसे महान लोगों के बारे में, क्योंकि अपना रोस्ट खुद ही कर लेगा। देख लीजिएगा, खुद ही देख लीजिएगा। Change and will he a real, will he a fact, and we are first let us be watch this video of a climatic change. तूने क्या बोला? एक बार दोबारा बोल के दिखा। A fact and we तूने गाली दी लेकिन अभी तूने आगे क्या बोला मुझे वो सुनना था, इस पर तो मैंने गौर भी नहीं किया। first let us be watch this video of a climatic change. क्लीमैटिक, एक मिनट रुक गया। हेलो मैम, आपने मेरे को साइंस पढ़ाई है ना, तो इंग्लिश क्यों नहीं पढ़ाई? इसको पढ़ाओ जाके इंग्लिश। क्लीमैटिक नहीं, क्लाइमेट होता है, क्लाइमेट। मेरी इंग्लिश बिगड़ जाएगी। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं इसकी महानता। So this man, he will believe about a climatic change, and I'm showing you Climatic. this video. He will not understand how a person. अबे गधे, स्कूल के पीछे बैठ के पढ़ेगा तो कहाँ से अंडरस्टैंड होगा तेरा? क्यों स्कूल के पीछे बैठ के पढ़ा? मम्मी पापा ने पैसे नहीं खर्च किए तो भाई जाना। इतने नए नए स्कूल खुले, प्रधानमंत्री की उज्जीवन योजना, कौशल योजना, कल्याण योजना, कहीं जाके जुड़ जा। यूट्यूब पे वीडियो, वो भी इंग्लिश में। अंग्रेजों को तूने सिखाई है इंग्लिश, फ्लुएंट बोलते हैं तेरी तरह। Keep first they will never be told your real name. Okay, I'm also in my channel, I'm call it a GI Joe show. I'm not tell you my real name because sometime if you are known my real name, you can be calm and make a bother, make a done a, like a, you know, in my school how the students, some of them they will. दोस्तों 1 मिनट 23 सेकंड हो चुके हैं। मैंने तो अपनी वीडियो को 4 मिनट के अंदर इतना गंदा रोस्ट करवा दिया इसका, लेकिन इसने अभी तक बता नहीं पाया कि ये क्लाइमेटिक चेंज के बारे में बता रहा है या फिर अपने चैनल के नाम के बारे में इंट्रोडक्टरी दे रहा है। चलो दोस्तों, ऐसे लोगों को रोस्ट करने से अच्छा हम खुद ही रोस्ट हो जाएं, और ऐसे लोगों को रोस्ट करने से अच्छा हम गेम्स खेलें। ऐसे महान लोगों को तो कोई भी रोस्ट कर जाए।
ओहो, यही खड़ा था। लेकिन आप ये बताएंगी मोहतरमा कौन है, कहाँ से आई हैं? मस्त लग रही हैं, आपसे ज़्यादा मस्त। They will put inside a paper box the cow shape. अरे ये तो इसकी एक वीडियो है, अभी इसकी और वीडियो दिखाता हूँ आपको, रुकिए। इसकी अच्छा, इसके कमेंट्स और टाइटल्स देखेंगे। ये लीजिए इसकी लास्ट बनाई हुई वीडियो, आई एम गोइंग लंदन कंट्री, आई कंट्री, इसने सही इंग्लिश लिखी है भैया, कंट्री, लेकिन प्लास्टिक प्लास्टिक। देखिए, जिंदगी में एक होती है हकीकत और एक होती है कपोल कल्पना। ऐसे लोगों को भी ऐड मिलते हैं, ऐसे लोगों को भी ऐड मिलते हैं, हम जैसे को नहीं मिलते भैया। और ए भैया, एनिमल विल ईटिंग आवर प्लास्टिक। ये एनिमल्स हैं, ये एनिमल्स हैं, तो मैं भी बर्ड हूँ। हाँ, बर्ड हूँ। आई एम अ फ्लाइंग बर्ड, आई एम गोइंग टू फ्लाई, बाय दोस्तों। और मुझे ये नहीं समझ रहा, एनिमल्स हमारा प्लास्टिक कहाँ है, तो इसको कहाँ को टेंशन हो रही है। ये देख, इतनी प्लास्टिक है, एनिमल्स खाते खाते मर जाएंगे। अच्छा चलो, ये देखेंगे आप एक चीज़ प्लीज़, ऐसे लोगों को अपनी वीडियो पर कितने सब्सक्राइबर मिल जाते हैं? 25K सब्सक्राइबर्स, 100 के होने वाले हैं। मैं तो नहीं करूँगा सब्सक्राइब भैया, लेकिन वीडियो भी तो 6 साल पहले से डाल रहे हैं। 25K सब्सक्राइबर, ऐड मिल गई है वीडियो पे, लेकिन हम जैसी ढंग की वीडियो बनाने वालों को अभी तक, छोड़ो यार, सब्सक्राइबिंग काउंट नहीं बताऊंगा, क्योंकि महीने हो गए वीडियो डालते डालते, आप लोगों ने अभी तक 10 पे भी नहीं पहुंचाया है लाइक को। प्लीज़ इस गधे की रोस्ट करते करते आगे बढ़ेंगे, क्योंकि इसकी रोस्ट करते करते मैं ट्रिगर हो जाऊंगा। और जिसने इसके पहले रोस्ट किए हैं, उस पर इसने एक कमेंट डाला है, आई विल सेंड यू इन आ जाले। लिखना था जेल, लिख के गया है जाले। तो दोस्तों, इसकी एक वीडियो ये रही, और ऐसी अनेकों वीडियो हैं मनोरंजन के लिए। पूरे 14 अप्रैल तक इन्हें देखें और कृपया घर पे बने रहें, वरना बाहर जाएंगे तो कोरोना से पीड़ित हो जाएंगे। और साथ साथ में आप सभी, आई गेट ट्रिगर्ड, मेरी इंग्लिश बहुत अच्छी है, इससे बहुत अच्छी है। मैं अपनी इंग्लिश नहीं बिगाड़ सकता इस ऊपर के प्लास्टिक को देख के। एक बच्चा भी प्लास्टिक लिख लेता है। वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो, इसे ये सब बोलने की जरूरत नहीं। मैं बोल रहा हूँ, मेरी वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो अभी के अभी, अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई है तो। वरना इस 25 के वाले को ना 26 में पहुँचा दूँगा और 2 हटा दूँगा, फिर 6 के हो जाएंगे। और इसने ऐसी वीडियो बनाई है, देख नहीं पाएंगे। तो मैं चलता हूँ अब यहाँ से, और एक गेम हो जाए उसके बाद चलते हैं यहाँ से। लास्ट टाइम तो ग्रैनी में मैंने कचरा कर दिया था, हग दिया था, हग। देखते हैं इस बार क्या होता है। दोनों बुड्ढा बुड्ढी घर में हैं, मैं भी नहीं, ग्रैंडपा ही है ओनली घर में। और इस गेम प्ले को मैं चाहता हूँ एक दिन में कम से कम मैं आगे तक तो जा ही सकूँ, वरना बुड्ढा बुड्ढी पार्टी में गुपचुप और ही से गुपचुप। ओह, कॉपीराइट क्लेम हो जाएगा टी सीरीज़ के द्वारा। क्या हो बुढ़वा, आपके लगा? अच्छा जी जी जी, क्या नाम था चैनल का? गिज्जी क्या था? अच्छा, कच्ची सो। तो ये देखिए दोस्तों, ग्रैनी का घर, ग्रैनी का पेट का खाने, और ये ग्रैनी का रूम, ये दादाजी का कमरा, ये सब हमने देख चुका है। और इस वीडियो का पार्ट 2 में
हम इसके आगे बढ़ेंगे ग्रैनी पार्ट 2 विद जीजीओ रोस्ट। अगर आपने इस वीडियो को 50 लाइक पर, सिर्फ 50 लाइक मांग रहा हूँ, और 40 सब्सक्राइबर, यानी सिर्फ 4 और सब्सक्राइबर चाहिए, कर दिए ना, बाय गॉड दिल खुश हो जाएगा। उसके बाद आगे मेरे को भी मोटिवेशन मिलेगी। प्लीज़ यार कर दो लाइक, कर दो शेयर, कर दो सब्सक्राइब, बहुत ज़रूरी होता है। जैसे तुम खाना